लहरों के दोष पे चलती हवाएं सरगोशियों में आके हमको बताए जाना है सबसे आगे तो रहो हेल्थी लिविंग के लिए आपको चाहिए LG रेफ्रिजरेटर, क्योंकि इसका ग्रीन आयरन डोर कूलिंग सिस्टम खानों को रखे फ्रेश और वाइटा प्लस मॉइस्चर बैलेंस, बायोशील्ड और मैजिक क्रिस्पर रखे खानों की न्यूट्रिशन बरकरार और आप रहें फिट एंड हेल्थी। चलो जॉग हो जाए। दुनिया में खुद ही अपनी राहें बना के LG, life's good।